Dear students, today we will start in Dynamics Unit 2nd, Chapter Number 6th, name as Work, Power and Energy. Now, what is work? A force acting on a body is said to do work when its point of application moves through some distance along the line of action of the force. In order to distinguish it from other kinds of work, the work done by a force is called mechanical work. The work done by a constant force is measured by the product of the force and the displacement of its point of application in the direction of the force. क्या कहता है कि जो work done है by a constant force is measured by the product of the force and into the displacement. And displacement, what displacement? Displacement of its point of application in the direction of the force. Work done is a scalar quantity and is generally denoted by W. First, let F be the force and S the displacement in the direction and the line of the action of the force. Then, work done W is equal to F into S. F is the force and S is the displacement. If the displacement is in the same line as the force but in the opposite direction, that is, same line but in opposite direction, then work done is equal to W into minus S, that is minus Fs. Now, second one, if the direction of force makes an angle theta with the line along which the point of application is displaced through a distance S, then the amount of work done is W is equal to F into S cos theta, or W is equal to F cos theta into S, which is positive or negative according as theta is acute or obtuse. क्या कहता है कि जब हमारे पास फोर्स O से B डायरेक्शन में हमारा फोर्स एक्ट करता है और लाइन ऑफ एक्शन जो है हमारी, जो डिस्प्लेसमेंट है वो इस डायरेक्शन में है, तब हम क्या करेंगे, जो हमारा फोर्स है उसका, यदि फोर्स जो है लाइन ऑफ एक्शन के साथ एंगल थीटा बनाता है, तब हम क्या करते हैं कि इस फोर्स का जो है रिजोल्व पार्ट इस डायरेक्शन के अंदर क्या ले लेते हैं, रिजोल्व पार्ट ले लेते हैं, रिजोल्व पार्ट इनटू में डिस्प्लेसमेंट ले लेते हैं इस डायरेक्शन में, तब हमारे पास ये वैल्यू आती है वर्क डन की. हेंस द वर्क डन बाय द फोर्स इज इक्वल टू द प्रोडक्ट ऑफ द डिस्प्लेसमेंट एंड द रिजोल्व पार्ट ऑफ द फोर्स इन डायरेक्शन ऑफ द डिस्प्लेसमेंट. Now, if theta is equal to 90 degree, then W is equal to 0. That is, no amount of work is done by a force when the displacement is at right angles to the direction of the force. यदि हमारा force इस direction में है और हमारा जो है displacement जो है perpendicular direction में है, तब हमारे पास क्या आता है, work done क्या आता है, 0 आता है. As an illustration, let us consider the work done by the force of gravity on a body of mass m. Case first, if the particle is moving vertically downward, यदि हमारा जो particle है वो vertically downward move करता है case first के according, that is falling freely through a distance h, then W is equal to क्या होगा, mg into h is equal to mgh, here जो theta होगा that is equal to 0. Second case, if the particle is moving vertically upward, यदि हमारा particle जो है वो upward direction में है, that is lifted through a distance h, then W is equal to mg minus h, this is equal to minus mgh, here theta will be counted as pi. Now, third case, when the body slides down a smooth inclined plane of inclination alpha through a distance L along the line of greatest slope,
then W is equal to mg cos 90 minus alpha into L, that is mgl sin alpha के बराबर होगा. And second, when the body slides up the same plane through a distance L, then W is equal to mg cos 90 plus alpha into L, that is equal to minus mgl sin alpha. That is, when body slides up through a same plane through L distance, this is L distance, sorry, this is not L distance, L distance is, this is L distance, and in upward direction, making an angle alpha to the plane, then work done is equal to minus mgl sin alpha. Now, making corollary, when the body moves along a horizontal plane so that alpha will be equal to 0 and thus work done equal to 0, that means no work is done by the force of gravity when the displacement is horizontal. यदि हमारी जो फोर्स है ऑफ ग्रेविटी है वो तो डाउनवर्ड एक्ट करता है, लेकिन हमारा जो डिस्प्लेसमेंट है इस डायरेक्शन में है, तब हमारे पास क्या होगा, वर्क डन इज जीरो. नाउ व्हाट विल बी द यूनिट्स ऑफ वर्क. द ऑब्सोल्यूट यूनिट ऑफ वर्क इज द वर्क डन बाय एन ऑब्सोल्यूट यूनिट ऑफ फोर्स इन मूविंग इट्स पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन थ्रू ए डिस्टेंस ऑफ यूनिट लेंथ इन द डायरेक्शन ऑफ द फोर्स. फर्स्ट, इन ऑब्सोल्यूट यूनिट, इन द एफपीएस सिस्टम द यूनिट ऑफ वर्क इज फुट पाउंडल. It is the work done by a force of 1 poundal in displacing its point of application through 1 foot in the direction of the force. Secondly, in the CGS system, the unit of work is ERG. It is the work done by a force of 1 dyne in displacing its point of application through 1 centimeter in the direction of the force. And ERG is equal to centimeter dyne. Third, in the MKS system, or SI system, the unit of work is Joule. It is the work done by a force of 1 Newton in displacing its point of application through 1 meter in the direction of the force. 1 Joule is equal to 1 Newton into 1 meter is equal to 1 lakh dyne into 100 centimeter. This is equal to 10 raised to power 7 ERGs. Now making note, 1 Newton of force is that force which produces an accelerator of 1 meter per second square in a mass of 1 kg. Next, the gravitational or practical unit of work is the work done in lifting the weight of a unit mass through a height of 1 unit. In the FPS system, the practical unit of work is foot pound. It is the work done in raising a mass of 1 pound vertically through a height of 1 foot. Second, in the CGS system, the practical unit of work is gram centimeter. It is the work done in raising a mass of 1 gram vertically through a height of 1 centimeter. The relation between practical units and the absolute units are as follows. 1 foot pound is equal to g foot poundal is equal to 32 feet poundals. 1 gram centimeter is equal to g ERGs equal to 981 ERGs. 1 kg meter is equal to g joule is equal to 9.8 joules. Now, work done by a variable force. Now, work done by a variable force. Case first. When the displacement of the point of application is along the line of action of the variable force, let
OAB be the straight line on which the point of application moves. That is, let OAB, O2, AB be the straight line on which the point of application moves. Let at any time the particle be at point P such that O2P is distance as equal to S. Let the force acting at that moment be F, this force. Let the particle be further displaced to Q at that point, where P to Q is equal to delta S. We assume that F remains constant for a small displacement from P to Q. Therefore, the small amount of work done by the force F in displacing the particle from P to Q is equal to del W is equal to force into displacement as delta S. Therefore, the total work done in moving the particle from A to B, where O to A is A and O to B is equal to B, is given by, that is, W is equal to integration A to B F into dS. Now, the second case, when the point of application of the variable force moves along any plane curve, that is, from OA to B curve. Let the point of application of a variable force move along the plane curve OAB, that is, OAB. Let F be the magnitude of the variable force at P at a distance S from O. This is the point S. Sorry, P distance is S from O. Let the direction of force makes an angle theta with the tangent at P. At P point, this is the tangent line and this is the force making an angle theta with the line of action of the tangent at P. Then the work done for the small displacement P to Q, from P to Q, is delta S, is given by delta is equal to, हम यहाँ पर क्या ले लेंगे, force जो है, force का component इस direction में, tangent की direction में क्या होगा, F into cos theta into delta S. Therefore, total work done in moving from A to B is equal to W is equal to integration A to B F cos theta into dS, where O to A is equal to A and O to B is equal to B. Now, next article, work done in stretching an elastic string. अब हमारा क्या है, work done किस में आएगा, जब हम एक elastic string के अंदर stretching करते हैं, जब इलास्टिक स्ट्रिंग को स्ट्रेच करते हैं तो उसके अंदर जो वर्क डन होगा, वी हैव टू फाइंड आउट दैट. टू प्रूव दैट द वर्क डन इन स्ट्रेचिंग एन इलास्टिक स्ट्रिंग इज इक्वल टू द प्रोडक्ट ऑफ द एक्सटेंशन एंड द मीन ऑफ इनिशियल एंड फाइनल टेंशंस. अब हमें ये प्रूव करना है कि जो हमारी इलास्टिक स्ट्रिंग है उसके अंदर जो स्ट्रेचिंग हम करते हैं, उस स्ट्रेचिंग के द्वारा जो वर्क डन होता है वो किसके इक्वल दिखाना है, वो दिखाना है कि जो इलास्टिक स्ट्रिंग के अंदर जो एक्सटेंशन हुई है और उसकी प्रोडक्ट किसके साथ, जो इनिशियल टेंशन है और जो फाइनल टेंशन है इलास्टिक स्ट्रिंग की, उसके मीन की प्रोडक्ट के बराबर. क्लियर? देखिए, लेट वन एंड ऑफ द इलास्टिक स्ट्रिंग विद मॉडुलस लैम्डा बी फिक्स्ड. हम मान लेते हैं कि हमारी जो इलास्टिक स्ट्रिंग है वो यहाँ ओ पॉइंट पर क्या है, फिक्स कर दी गई है, जिसकी लेंथ ओ टू ए जो है वो किसके बराबर है, एल के बराबर है, बी इट्स नेचुरल लेंथ. एंड ए टू बी, ए से बी हम क्या मान लेते हैं, ये इसकी एक्सटेंशन जो कि प्रोड्यूस हुई है. देन बाय द हुक्स लॉ, हुक्स लॉ के द्वारा टेंशन इज गिवन बाय
lambda into x by L, extended length divided by natural length, and lambda is the modulus of elasticity. Assuming this to be the constant for a further small extension b to c is equal to delta x. हम मान लेते हैं कि जो हमारी ये टेंशन है दिस इज फर्दर कॉन्स्टेंट है किसके लिए, आगे जो एक्सटेंशन हम बी टू सी के लिए करते हैं जो कि डेल्टा एक्स है. द स्मॉल अमाउंट ऑफ वर्क डन इज डेल्टा डब्ल्यू इज इक्वल टू टेंशन इनटू डिस्प्लेसमेंट. टेंशन यहाँ पर फोर्स है इनटू डेल्टा एक्स डिस्प्लेसमेंट है. टी हमारा किसके बराबर है, लेमडा एक्स बाई एल इंटू डेल्टा एक्स. Now, therefore, W the total work done in stretching the elastic string from its natural length L to L plus X is given by W is equal to integration 0 to X lambda into X by L into dx. After solving integration, value is 1 by 2 into lambda X square by L, marking this as number 1. Which shows that the work done in stretching an elastic string varies as the square of the extension. हमें ये क्या बताता है, हमें ये बताता है कि जो work done है elastic string को stretch करने में वो vary करता है किसके, square of the extension. Now from first, हमारा जो first है उससे यदि हम देखते हैं work done for an extension x1, यदि हम एक्सटेंशन एक्स वन मानते हैं तो वर्क डन हमारा क्या होगा, जो नंबर वन है इसके अंदर एक्स की जगह हम क्या पुट कर देंगे, एक्स वन. तो हमारा वर्क डन आ जाता है जब हमारी एक्सटेंशन एक्स वन है तो इक्वल टू वन बाई टू इंटू एल एक्स वन स्क्वेयर बाय एल. इसी तरह से वर्क डन फॉर एन एक्सटेंशन एक्स टू, एक्स टू एक्सटेंशन के लिए तो एक्स को हम रिप्लेस कर देंगे एक्स टू से, वन बाई टू इंटू एल एक्स टू स्क्वेयर अपॉन एल. हेंस द वर्क डन इन इंक्रीजिंग द एक्सटेंशन फ्रॉम एक्स वन टू एक्स टू, हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर यदि ये नेचुरल लेंथ है, यहाँ से ये एक्सटेंशन हमारी x1 है, उसके बाद एक्सटेंशन x2 है, तब हम क्या करते हैं, हम वर्क डन करते हैं इन इंक्रीजिंग द एक्सटेंशन फ्रॉम x1 टू x2. तो हम क्या करेंगे, जो हमारी एक्सटेंशन x2 पर आई है उसमें से x1 पर जो वर्क डन आया है एक्सटेंशन x1 के लिए उसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, वन बाई टू लेमडा एक्स टू स्क्वेयर बाई एल माइनस वन बाई टू लेमडा एक्स वन स्क्वेयर बाई एल. सिंप्लीफाई करते हैं, लेमडा बाई टू एल को कॉमन लेते हैं, एक्स टू माइनस एक्स वन इंटू एक्स टू प्लस एक्स वन. एक्स टू माइनस एक्स वन को बाहर लिख लेते हैं, वन बाई टू को बाहर, लेमडा एक्स वन बाई एल प्लस लेमडा एक्स टू बाई एल को अंदर लिख लेते हैं ब्रैकेट में, मार्किंग दिस एज टू. यहाँ से जो फर्स्ट टर्म है वो क्या दिखाता है, ये दिखाता है कि जो हमारी स्ट्रिंग है उसके अंदर एक्सटेंशन x2 माइनस x1, और ये हमारा क्या दिखाता है, मीन ऑफ इनिशियल एंड फाइनल टेंशंस. हियर एक्सटेंशन इज x2 माइनस x1 एंड t1 द इनिशियल टेंशन लैम्डा x1 बाय l, t2 क्या है हमारी फाइनल टेंशन लैम्डा x2 बाय l, हेंस द रिजल्ट. नाउ टेकिंग सम सोल्ड एग्जांपल्स, example first, show that the work done in stretching an elastic string of natural length L and modulus lambda from tension T1 to T2 is 1 L by 2L into T2 square minus T1 square. Now for the solution, let L1 and L2 be the extensions when the tensions are T1 and T2 respectively. Then जो हमारी T1 tension होगी तो लेमडा इंटू एल वन एक्सटेंशन है बाय एल नेचुरल लेंथ है. इसी तरह टी टू है लेमडा इंटू एक्सटेंशन एल टू डिवाइडेड बाय नेचुरल लेंथ एल. अब यहां से हम क्या देखते हैं, मीन ऑफ टेंशंस क्या होगा, टी टू प्लस टी वन बाय टू. देयरफॉर वर्क डन इन स्ट्रेचिंग द स्ट्रिंग किसके बराबर था, हमने अभी आर्टिकल किया, एक्सटेंशन इंटू मीन ऑफ टेंशंस. एक्सटेंशन हमारी क्या है, एल टू माइनस एल वन होगी, मीन ऑफ टेंशंस वन बाय टू T2 टू प्लस टी वन होगा. यहाँ पर हम क्या कर देते हैं, वन बाई टू टी टू प्लस टी वन, एल टू और एल वन की वैल्यू पुट करने पर, एल टू की वैल्यू जो है हमारी क्या है, एल टी टू बाई एल, और एल वन की वैल्यू है एल टी वन बाई एल. और अब इसको क्या कर देते हैं, सिंप्लीफाई कर देते हैं, तो हमारा रिक्वायर्ड रिजल्ट आ जाता है लेमडा बाई टू एल इंटू टी टू स्क्वेयर माइनस टी वन स्क्वेयर. नेक्स्ट एग्जाम्पल, ए मोटर कार
वेइंग 8 क्विंटल्स एंड रनिंग एट 10 मीटर्स पर सेकंड। हमारे पास एक मोटर कार है जिसका वेट क्या है, 8 क्विंटल है, जो कि 10 मीटर पर सेकंड की स्पीड से रन करती है। इज ब्रॉट टू रेस्ट इन 20 मीटर्स, कहता है कि वो 20 मीटर की दूरी के बाद जो है रेस्ट पर आ जाती है, मतलब फाइनल वेलोसिटी उसकी जीरो हो जाती है बाय एप्लीकेशन ऑफ इट्स ब्रेक्स, ब्रेक्स लगाने पर। फाइंड द वर्क डन बाय द फोर्स ऑफ रेजिस्टेंस ड्यू टू इट्स ब्रेक्स, कहता है कि हमें वो वर्क डन फाइंड आउट करना है जो कि गाड़ी की ब्रेक लगने के बाद जो रेजिस्टेंस पैदा होता है, रिटार्डेशन होती है, वो उस फोर्स के द्वारा जो वर्क डन किया गया है वो हमें फाइंड आउट करना है। देखिए फोर्स सॉल्यूशन, लेट द रेजिस्टेंस ड्यू टू द ब्रेक्स ऑफ द कार बी यूनिफॉर्म। हम मान लेते हैं कि जो ब्रेक्स, कार की ब्रेक्स के कारण जो रेजिस्टेंस पैदा होता है वो यूनिफॉर्म है, एक जैसा है। एंड लेट आर बी द रिटार्डेशन प्रोड्यूस्ड, हम मान लेते हैं कि आर जो है हमारी वो रिटार्डेशन है जो कि गाड़ी के द्वारा प्रोड्यूस की गई है। हेयर यहाँ पर क्या है, इनिशियल वेलोसिटी जो है हमारी इनिशियल वेलोसिटी, अब यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि इनिशियल वेलोसिटी 10 मीटर पर सेकंड के हिसाब से चल रही है, फाइनल वेलोसिटी जो है वो हमारी क्या आएगी, जीरो आएगी। डिस्टेंस कितना करता है, डिस्टेंस है हमारा यहाँ पर जो ये, यहाँ पर तो यू आएगा, यहाँ पर वी आएगा, क्लियर है, वी विल बी जीरो, ये जो है दिस इज यू, यू इज 20 मीटर, यू इज नॉट 20, दिस इज 10 मीटर, 10 मीटर पर सेकेंड, दिस इज 10, हियर इज 10 एंड दिस इज यू एंड दिस इज वी, वी इज इक्वल टू जीरो, यू इज इक्वल टू 10 मीटर पर सेकेंड, यूजिंग द फॉर्मूला वी स्क्वेयर इज इक्वल टू यू स्क्वेयर माइनस 2RS। माइनस क्यों लिया है, क्योंकि यहां पर रिटार्डेशन है, क्लियर, तो फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, इनिशियल वेलोसिटी 10 स्क्वेयर माइनस 2F, डिस्टेंस जो है हमारा, डिस्टेंस जो है हमारा आता है 20, देयरफॉर आर बिकम्स 5/2 मीटर पर सेकंड स्क्वेयर। यहां पर जो रिटार्डेशन आती है, फोर्स ऑफ रेजिस्टेंस आता है, वो 5/2 मीटर पर सेकंड स्क्वेयर। नाउ एम द मास ऑफ द कार, 8 क्विंटल्स है, मीन्स 800 kg, देयरफॉर फोर्स ऑफ रेजिस्टेंस वो क्या होगा, मास इनटू रिटार्डेशन, मास हमारा 800 है और आर जो है हमारा रिटार्डेशन 5/2 है, तो यहां से 2000 न्यूटन्स आ जाता है। हेंस द रिक्वायर्ड वर्क डन, रिक्वायर्ड वर्क डन क्या होगा, जो फोर्स ऑफ रेजिस्टेंस है इनटू डिस्टेंस कितना कवर किया है, 20 joules, तो यहां से हमारा क्या जाता है, 2000 इंटू 20 बाय 9.8 kg, दिस इज 4081.6 kg हमारा जो है ये फोर्स। एग्जाम्पल थर्ड, ए मैन इज ड्रॉइंग वाटर फ्रॉम ए वेल, एक आदमी जो है क्या करता है, कुएं से पानी जो है वो निकालता है, विद ए लाइट बकेट, एक लाइट बकेट के द्वारा, बाल्टी के द्वारा, विच लीक्स यूनिफॉर्मली, जो कि लीक करती है यूनिफॉर्मली कंटिन्यूसली, द पेल व्हेन फुल वे इज 50 lbs, जब हमारी जब बकेट है वो फुल होती है वाटर से, तो उसका जो वेट है वो 50 lbs है, एंड व्हेन इट अराइव्स एट द टॉप हाफ ऑफ द वाटर रिमेन्स, जब ये टॉप पर आती है कुएं से बाहर जब, तो इसका पानी जो है वो क्या रह जाता है, हाफ रह जाता है। फाइंड द वर्क डन इफ द डेप्थ ऑफ द वेल इज 100 feet, अब हमें वर्क डन निकालना है, जैसे कि दिया हुआ है कि जो कुएं की गहराई है, डेप्थ है, वो 100 feet है। नाउ सॉल्यूशन इज मास ऑफ द वाटर व्हेन पेल इज फुल, जब बकेट हमारी फुल होती है तो उसका जो मास ऑफ द वाटर है वो 50 lbs है। लीकेज इन असेंडिंग 100 feet, जब 100 feet कुएं से बाहर बकेट आती है तो उसका जो लीकेज के कारण जो है वो कितना हो जाता है, 25 lbs, देयरफॉर लीकेज इन असेंडिंग x फिट कितना होगा, मल्टीप्लाई x कर देंगे और डिवाइड बाय 100, तो 1/4x
एलबीएस रह जाएगा जब हमारी एक्स फिट आती है। मास ऑफ वाटर एट हाइट एक्स फिट इज इक्वल टू 50 माइनस 1/4 एक्स एलबीएस। वेट ऑफ वाटर एट द हाइट एक्स फिट, वेट किसके बराबर होगा 50 माइनस 1/4 एक्स एलबीएस वेट हो जाता है। तब इसके बाद हम क्या करते हैं, इफ डेल्टा डब्ल्यू इज द स्मॉल अमाउंट ऑफ वर्क डन इन रेजिंग दिस वेट थ्रू ए हाइट डेल्टा एक्स अगेंस्ट ग्रेविटी, देन वर्क डन डेल डब्ल्यू इज इक्वल टू 50 माइनस 1/4 एक्स इंटू डेल्टा एक्स फिट एलबीएस। देयरफॉर टोटल वर्क डन फ्रॉम बॉटम टू टॉप, तो हमारा क्या जाता है डब्ल्यू इज इक्वल टू इंटीग्रेशन 0 to 100 50 माइनस 1/4 एक्स डीएक्स। आफ्टर सोल्विंग इंटीग्रेशन दिस बिकम्स 3755 फिट्स एलबीएस। नाउ नेक्स्ट एग्जाम्पल, ए स्पाइडर हैंग्स फ्रॉम द सीलिंग बाय ए थ्रेड ऑफ मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी इक्वल टू इट्स वेट। कहता है कि एक जो मकड़ा है वो सीलिंग मतलब छत वाले पंखे से जो है लटका हुआ है बाय ए थ्रेड, एक धागे के द्वारा, जिसकी मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी क्या दी हुई है इक्वल टू इट्स वेट, इसके वेट के बराबर जो है इसकी मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है। शो दैट इट कैन क्लाइम टू द सीलिंग विद एन एक्सपेंडिचर ऑफ वर्क इक्वल टू ओनली 3/4 ऑफ वट वुड बी रिक्वायर्ड इफ द थ्रेड वर इन इलास्टिक। कहता है कि ये पंखे के ऊपर चढ़ जाए विद एन एक्सपेंडिचर ऑफ वर्क, कि कितने वर्क के द्वारा, इतने वर्क के द्वारा जो कि किसके बराबर हो 3/4 ऑफ वट वुड बी रिक्वायर्ड इफ द थ्रेड वर इन इलास्टिक, इफ जो थ्रेड है हमारी जो इन इलास्टिक है।